माय डियर स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आओ आज इंग्लिश की बुक पढ़ना सीखते हैं। इंग्लिश की बुक पढ़ना सीखने के लिए लेसन वन में जो अपनी ABCD है, अपने जो अल्फाबेट है A से लेके Z तक, उनसे जो साउंड जनरेट हो रहा है, उनसे क्या साउंड बन रहा है, मतलब उनसे हिंदी के क्या अक्षर बन रहे हैं, उनको सीखते हैं। उनको कृपया करके सीखें, उनको रटें और उनको हमेशा याद रखें। रट लें, याद रख लें, सीख लें, दिमाग में बिठा लें। ज़्यादा नहीं है, थोड़े से हैं, ओनली 26 लेटर अपने अल्फाबेट में होते हैं। 26 लेटर का जो साउंड है वो सीखना है। उसके अलावा 26 के बाद कुछ एक और है, H लगा के देख लेते हैं। H लगाने के बाद 9 लेटर ये बन जाते हैं, टोटल हो जाते हैं 35। सिर्फ 35 जो लेटर हैं उन्हीं का साउंड या उनसे बनने वाले हिंदी के जो लेटर हैं, हिंदी के जो अक्षर हैं, वो सीखने हैं बस। देखिए इनको, जो स्वर है, स्वर से हमेशा मात्रा बनती है। जो स्वर हैं उनमें आपको मात्राएं दिखेगी यहाँ नीचे। पहला ये है, सेकंड पे मात्रा, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, 5 मात्राएं दिख रही है, क्योंकि 5 ही स्वर है इंग्लिश में। सॉरी 5 है। कौन कौन से हैं? A, E, I, O, U। 5 में मैंने एरो का चिन्ह लगाया है, इनसे मात्राएं बनेंगी। बाकी से जो अक्षर हैं, अपने जो व्यंजन हैं, वो बनेंगे। ए स्वर है तो इससे मात्रा बनेगी। ए से ए की मात्रा बनती है, ऐ की मात्रा बनती है। और जो अपने नाउन्स होते हैं, व्यक्ति का नाम हो, स्थान का नाम हो, ग्रंथों का नाम हो, उनमें ए से ए बनता है, बी से ब, सी से कै बनता है, डी से डे बनता है और दे बनता है। ई से मात्रा बनेगी, और कौन सी मात्रा बनेगी? ए की मात्रा बनेगी। एफ से है बनेगा, जी से गे, एच से है, आई से मात्रा बनेगी। कौन सी मात्रा बनेगी? छोटी ई की। जे से जय, के से कै, एल से ले, एम से मैं, एन से ने, ओ फिर वोवल्स आ गया। ओ से क्या बनेगा? मात्रा बनेगी। कौन सी मात्रा बनेगी? ये वाली मात्रा। ये मात्रा किसकी है? ओ की मात्रा है। फिर देखो, पी से पे बनता है, क्यू से आ तक कै, क्यू से कै, आर से रे, एस से, टी से टे, यू से मात्रा बनेगी, छोटा ऊ की मात्रा बनेगी। ये कौन सा ऊ है? छोटा ऊ। छोटा ऊ की मात्रा कौन सी होती है? छोटा ऊ की मात्रा इस तरह की होती है। वी से वेब, डब्ल्यू फॉर वेब, एक्स फॉर एक्स, वाई फॉर जे, जेड फॉर जेड। ये 26 लेटर हो गए। अब इसमें पूछे कि आगे एच लगता है, बी एच से भय, सी एस से चे, डी एस से ढे और धै, जी एस से घे, जे एच से झे, के एस से खे, पी एस से फै, एस एस से शलगम और से षटकोण। दोनों एस से बनते हैं। टी एस से खे से ठठेरा भी बनता है और खे से थन बनता है। इस तरह से आपको फर्स्ट लेसन में जो ये 35 लेटर हैं, इनसे जो साउंड जनरेट हो रहा है, इनको सीखना है। अपनी कॉपी में लिखें। अपनी कॉपी में मैंने इस तरह से लिखा है, अपनी कॉपी में इस तरह से लिखें या इस तरह से लिख लें।
इस तरीके के लिए आपको 2 पेज यूज करने होंगे और इनको याद करें। फर्स्ट लेसन कंप्लीट।